मॉर्निंग चिल्ड्रन। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर 3 वाइल्ड एनिमल्स, देयर फूड हैबिट्स एंड शेल्टर्स। बच्चों, आप लोग ने अपने घर के आसपास काऊ, डॉग, हैन, कैट ये सब देखा होगा। ये सभी जानवर हमारे घर के आसपास ही रहते हैं और हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। बट यू हैव नेवर सीन लायन, टाइगर और लेपर्ड नियर योर हाउस? नो। क्या आपने अपने घर के आसपास लायन, टाइगर, लेपर्ड देखा है? नो। लायन, टाइगर और लेपर्ड ये सभी जंगली जानवर हैं और ये इंसानों से दूर अधिकतर जंगलों में पाए जाते हैं। लायन, टाइगर, एलिफेंट, पांडा, डियर, लेपर्ड ये सभी जंगलों में रहते हैं और अपना खाना, पानी और रहने की व्यवस्था स्वयं करते हैं। वाइल्ड एनिमल्स आर ऑफ डिफरेंट साइज एंड शेप्स। ठीक है, वाइल्ड एनिमल जो हैं वो डिफरेंट साइज़ के होते हैं, शेप्स के होते हैं। कुछ स्मॉल होते हैं और कुछ बिग होते हैं। जैसे जिराफ, एलिफेंट, टाइगर, लेपर्ड ये सब बिग साइज़ के होते हैं और रैबिट, फॉक्स, डियर, मंगूस ये सब क्या होते हैं? स्मॉल वाइल्ड एनिमल कहलाते हैं। नेक्स्ट पढ़ेंगे हम फूड हैबिट्स ऑफ वाइल्ड एनिमल। जिस तरीके से इंसान वेजिटेरियन एंड नॉन वेजिटेरियन होते हैं उसी तरीके से जानवर भी 4 प्रकार से फूड हैबिट्स होती हैं उनकी, जैसे कार्निवोरस, हर्बीवोरस, ओमनीवोरस एंड स्कैवेंजर्स। ठीक है, फर्स्ट हम पढ़ेंगे कार्निवोरस। कार्निवोरस एनिमल्स हु ईट अदर एनिमल्स लाइक लायन, टाइगर, वुल्फ एंड क्रोकोडाइल। ये जानवर जो हैं ये अपना खाने के लिए दूसरे जानवरों को मार के खाते हैं। इन्हें हम कार्निवोरस भी कहते हैं और फ्लैश ईटर एनिमल भी कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा हर्बीवोरस। वाइल्ड एनिमल लाइक एलिफेंट जो हैं, एलिफेंट, जिराफ, जेब्रा, मंकी, डियर ये सब क्या हैं? प्लांट ईटर एनिमल है। मतलब ये पेड़ों की पत्तियाँ, प्लांट्स ये सब खाते हैं, इसलिए हम इन लोगों को क्या कहते हैं? प्लांट ईटर एनिमल कहते हैं और हर्बीवोरस कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा टॉपिक ओमनीवोरस। कुछ जानवर पेड़ पौधे और अन्य जानवर दोनों ही खाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? ओमनीवोरस कहते हैं। जैसे बियर, क्रो ये सब क्या हैं? ओमनीवोरस हैं। एनिमल इट बोथ प्लांट्स एंड फ्लैश आर कॉल्ड ओमनीवोरस। उसी में ह्यूमन भी आते हैं क्योंकि ह्यूमन वेजिटेरियन होते हैं, नॉन वेजिटेरियन दोनों होते हैं, इसलिए हम उनको भी ओमनीवोरस कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा स्कैवेंजर्स। जैकल एनिमल लाइक जैकल एंड वॉल्चर विद द फ्लैश ऑफ डेड एनिमल। दे आर स्कैवेंजर्स, दे ऑल्सो हेल्प टू कीप द फॉरेस्ट क्लीन। जैकल और वॉल्चर जो पहले से मरे हुए जानवरों को खाते हैं, इसलिए हम उनको क्या कहते हैं? स्कैवेंजर्स कहते हैं। वो खुद से कम ही शिकार करते हैं और मरे हुए जानवरों को खाकर हमारे जंगलों को साफ और स्वच्छ रखने में मदद करते हैं। होम्स ऑफ वाइल्ड एनिमल। जिस तरीके से हम लोग होम में रहते हैं उसी तरीके से वाइल्ड एनिमल भी अपने अपने घर बना के रहते हैं। पर कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो अपना शेल्टर नहीं बनाते हैं, जैसे जेब्रा, जिराफ, डियर, एलिफेंट ये सब क्या हैं? फॉरेस्ट में रहते हैं पर ये अपना घर नहीं बनाते हैं। ये कहाँ रहते हैं? अंडर द ट्री, पेड़ों के नीचे। लायन जो है वो कहाँ रहता है? डेन में रहता है। रैट एंड स्नैक्स जो होते हैं वो कहाँ रहते हैं? होल्स में रहते हैं। आप लोग ने देखे होंगे ये सब, है कि नहीं? बर्ड्स जो होते हैं वो अपना बहुत प्यारा सा घोंसला बना के रहते हैं। आप लोगों ने देखा होगा बर्ड का नेक्स्ट कितना सुंदर सा होता है उनका घोंसला। उसी तरीके से जो होता है स्क्वायरल एंड मंकी, ये क्या होते हैं? इनको तो आपने हमेशा पेड़ों में ही देखा होगा कि वो पेड़ में रहते हैं। क्रोकोडाइल या तो पानी के आसपास रहते हैं या फिर पानी में रहते हैं। नेक्स्ट है सेव वाइल्ड एनिमल। फॉरेस्ट आर द होम ऑफ वाइल्ड एनिमल। ठीक है, वाइल्ड एनिमल का घर जो है वो जंगल है, पर आज की डेट में क्या हो रहा है कि हम फॉरेस्ट की कटिंग करते जा रहे हैं, जिसकी वजह से जो हमारे एनिमल्स हैं वो इंडेंजर में हैं। जैसे इंडियन राइनोसरस, टाइगर्स ये सब क्या हैं? डेंजर में, जो हमारी वजह से प्रॉब्लम में है। इसलिए हमें अपने पेड़ों की कटाई रोकनी चाहिए और वनों को और वाइल्ड एनिमल को बचाना चाहिए।
बच्चों, मैं आपको कुछ अमेजिंग फैक्ट भी बताना जा रही हूँ। बच्चों, कि इंसानों द्वारा पालतू बनाए जाने वाला पहला जानवर डॉग है और डॉग सबसे ज़्यादा लोकप्रिय एवं दोस्ताना जानवर है। पाइथन, जो आपने देखा होगा, पाइथन जिसे हम अजगर के नाम से जानते हैं, वह अपना जबड़ा यानी कि मुंह इतना खोल सकता है कि वह अपने से बड़े जानवरों को भी खा सकता है या निगल सकता है। एलिफेंट यानी हाथी, जिसे हम पालतू भी बना सकते हैं, जो कि वास्तव में वाइल्ड एनिमल है। हाथी अपना जिनका ज़्यादातर समय 16 से 18 घंटे खाने में व्यतीत करता है। वो लगभग 170 किलो घास और पत्तियां एक दिन में खाता है। फ्रॉग यानी कि मेंढक, जो कि आपने अपने घर के आसपास देखा होगा, वो अपने स्किन से भी सांस ले सकता है। मेंढक 3 तरीक़ों से सांस ले सकता है, स्किन, लंग्स और अपने मुंह के नोस्ट्रिल से। वह इंसानों जैसा सांस ले सकता है। कैमल यानी कि ऊँट, जो कि प्राय रेगिस्तान में पाए जाते हैं, जहाँ पर पानी की कमी होती है। इसलिए ये जीव एक बार में 40 गैलन तक पानी पीकर अपने अंदर स्टोर कर सकता है, जिससे ये कई दिनों तक बिना पानी के चल सकता है।